اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين آمين يا رب العالمين. آج کا ہمارا لیسن ہے آیت نمبر 32-44. بسم اللہ. وآیت لهم الارض میتت احییناها واخرجنا منها حبا فمنه یاکلون. اور ان کے لیے ایک نشانی ہے کہ مردہ زمین ہے, ہم اس کو زندہ کیا, کہ ہم نے اس کو زندہ کیا اور ہم نے اس میں اناج نکال دیتے ہیں. یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ نشانی وہ مانگا کرتے تھے اہل مکہ رسولوں سے نشانی مانگتے تھے, کہتے تھے اگر آپ سچے رسول ہیں تو کوئی نشانی لے کر آئیں, معجزہ لے کر آئیں. اور یہی بار بار اہل مکہ جو تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی ہونے کی نشانی مانگتے تھے کہ اگر آپ سچے نبی ہیں تو کوئی جادو کی چھڑی دکھائیں یا جادو کا جو ہے بڑے بڑے معجزات دکھائیں یا آپ ایسا کر دیں یا ویسا کر دیں, یا آپ طرح طرح سے معجزات کی ڈیمانڈ کرتے تھے اور جادو کی ڈیمانڈ کرتے تھے اور نشانیاں مانگتے تھے اور حق اسلام کی جو ہے اسلام کے حق ہونے کی صداقت کی نشانی مانگتے تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو یہاں پہ نشانیاں دکھا رہے ہیں کہ ان کی نشانیاں تو سب سے بڑی کیا ہے, اللہ کی صدق کی اور رسولوں کی سچے ہونے کی اور اللہ کے ایک ہونے کی نشانی کیا ہے, اللہ کی وحدانیت کی. نا رسول کیا لائے, یہی تو پیغام لاتے تھے کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے ساتھ کوئی بھی شریک نہیں ہے. تو رسول جو پیغام لائے وہ ایک اللہ کی عبادت کے لیے پیغام لائے توحید کا. تو توحید کی تو دراصل نشانی کیا ہے, اس کی نشانیوں میں سے تو یہی ہے اللہ کی نشانیوں میں سے جو تمہارے قدموں کے نیچے ہیں, یعنی زمین, جو زمین ہے جس پر تم چلتے پھرتے ہو ٹہلتے ہو وہی نشانی ہے. اور اس کی نشانیوں میں سے کیا ہے, زمین, جو کیا ہے ایک مردہ زمین ہے اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو زندہ کر دیتے ہیں اور اس میں سے نکالتے ہیں. کیا نکالتے ہیں, ایک مردہ زمین پہ جب بارشیں برستی ہیں تو کیا پروسیس ہوتا ہے, پھر بارش کے بعد اس میں غلہ اناج سب سا اگاتا ہے, پھر اس میں سے کیا ہوتا ہے, سارے جو انسان اور سارے جو چوپائیں ہیں مویشی ہیں وہ سب کی خوراک اس پہ سے پیدا ہو جاتی ہے نا. تو ایک مردہ زمین پڑی ہوئی جو زمین ہے اس میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بارشیں برساتے ہیں اور کیا نکل آتا ہے, غلہ اناج سبزہ باغ, یہاں تک کہ چوپائے جو جانور ہوتے ہیں نا اور کوئی بھی جانور ہے ان کے بھی کھانے کا جو رزق ہے انہی کے ہی بارش اور پانی کے پروسیس سے ہی حاصل ہوتا ہے. تو نشانیوں میں سے تو یہی ہے, تو نشانی تو ان کے قدموں کے نیچے تھی کہ ایک زمین مردار اور خشک ہے. تو اہل مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار نشانی طلب کرتے تھے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزات کا مطالبہ کر رہے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ آپ معجزات لائیے اور نشانی دکھائیے, کہ کوئی نشانی دکھائی جائے. تو اللہ کے وجود اور اس کی قدرت تمام اور مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کی نشانی کیا ہے, یہ ہے کہ ذرا مردہ اور بنجر زمین کی طرف تو تم دیکھو, کہ مردہ پڑی ہوئی جو بنجر زمین ہے نا اس پر غور فکر کر کے دیکھو کہ جس طرح ایک مردہ زمین بارشیں برسنے سے زندہ ہو جاتی ہے, اس میں پیڑ پودے درخت اناج کھیت نکل آتے ہیں جو لوگوں کے لیے پھل درخت باغ اور پھر اس سے انگور کھجور مختلف پھلوں کا ذریعہ ہے جس سے انسان کیا کرتا ہے, کھاتا بھی ہے اور پھر زمین سے بذات خود بھی کیا ہے, ایک معجزہ ہے. یہ زمین کیا ہے, بذات خود ایک معجزہ ہے.
तो ये ज़मीन क्या है बताते, एक ख़ुद मुआजा है, अल्लाह की बहुत बड़ी एक निशानी है। तो अहले मक्का इनकार करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया ना कि सारे रसूल की यही था कि तौहीद और रिसालत और आखरत का पैगाम लाए, कि आखरत में अल्लाह सुब्हान व तआला सबको दोबारा ज़िंदा कर देंगे, उठा के खड़ा कर देंगे, तो फिर क्या किया अहले मक्का ने, इनकार किया और उन्होंने कहा इसकी कोई निशानी दिखाएं कि अल्लाह सुब्हान व तआला हमें क़यामत के दिन उठा के खड़ा कर देंगे। तो यहाँ पर एक मिसाल है कि जिस तरह एक बंजर मुर्दा ज़मीन से जो है अल्लाह सुब्हान व तआला बारिश बरसाते हैं और उसमें से एक पैदावार, एक बाग, एक खेत लहलहाने लगता है ना, ठीक उसी तरह अल्लाह सुब्हान व तआला क़यामत के दिन भी मुर्दों को उठा के खड़ा कर देंगे। अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाएंगे कुन, और क्या हो जाएगा, सब कुछ सारे के सारे उठ के खड़े हो जाएंगे, सारे के सारे मुर्दे ज़मीन से बाहर आ जाएंगे। तो ये सबसे बड़ी निशानी है। फिर और निशानियाँ देखते हैं, आयत नंबर देखें, आयत नंबर है 33, وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ، اور جناتی جنت کی جمع ہے۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور ہم نے اس میں بنا دیے ہیں، اور ہم نے اس میں ایسے چشمے بنا دیے اور ایسے باغات لگا دیے ہیں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے کہ ہم نے تو اس میں ایسے ایسے باغات اور ایسے کھجوروں کے اور انگوروں کے باغات لگا دیے ہیں اور پھاڑ دیے ہیں ہم نے اس میں چشمے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مردہ پڑی ہوئی زمین میں بارشیں برسائیں، غلہ کھیت اناج وغیرہ بھی اگایا، اور پھر ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت خوبصورت باغات بھی لگائے جس میں سے کھجوروں کے اور انگوروں کے ہیں، کھجوروں کے اور انگوروں کے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چشمے بھی پھاڑے ہیں اور اس میں پینے کے پانی کے چشمے پھاڑے ہیں۔ تو جناتی جنت کی جمع ہے، جس کے معنی کیا ہوتے ہیں، جس میں بہت زیادہ درخت ہو، تو ایسا باغ، ایسا گھنا باغ، اس سے مراد ہے جناتی۔ تو اس سے یہی مراد ہے کہ ایسا باغ جس میں بہت زیادہ درخت وغیرہ لگے ہوئے ہوں۔ کھجور اور انگور اس آیت میں کچھ خاص نام آئے ہیں، خاص پھلوں کے نام آئے ہیں۔ تو کھجور اور انگور کیا ہیں؟ یہ دونوں پھل اپنے میں خاصیت اور تاثیر سے اعتبار سے بہت ہی مفید ہوتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حیران کن نشانیوں میں سے ہے۔ مٹی کے اندر ایسا ذائقہ نہیں پایا جاتا، آپ خود سوچیں کہ ایک ایسی مٹی جس میں بے ذائقہ ہے نا، کس کی ساہٹ ہوتی ہے کہ زبان پہ بھی اگر آ جاتا تو جو ہے انسان کے جو دانت وغیرہ ہوتے تو بھی خراب ہو جاتے ہیں نا، جو بے ذائقہ بس شکل جو مٹی ہے، اس کے اندر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے کیسے ذائقے والے جو پھل ہیں اور درخت ہیں اور جو ہے پھل اگاتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، کہ ایسی مٹی اس کے اندر سے ایسا کوئی بھی ذائقہ نہیں ہوتا، ایسا کوئی بھی کلر نہیں ہوتا، لیکن اسی مٹی سے جو کھجور نکلتی ہے اس میں کس قدر میٹھی ہوتی ہے نا، اس مٹی سے نکلنے والا جو کھجور کا درخت ہے وہ کس قدر میٹھا ہوتا ہے۔ اور اسی انگور، اور اسی سے کیا ہے، انگور بھی نکلتا ہے نا، کتنا ٹیسٹی ہوتا ہے انگور۔ اور یہ کھجور اور انگور، اس میں بھی کیا ہوتا ہے، ان دونوں پھلوں میں غذائیت یعنی پروٹین کے اعتبار سے بھی کیا ہے، بہت زیادہ ہے، اس میں طاقت ہوتی ہے، بہت زیادہ اس میں قوت پائی جاتی ہے۔ اگر آپ ان دونوں پھلوں پر، پھلوں کے اندر پائے جانے والے فائدے یا نیوٹرینٹس کو دیکھیں گے تو آپ سوچیں گے کہ کہاں سے آتے ہیں، ہے نا، ایک معمولی سی مٹی سے نکلنے والے جو پھل ہیں کھجور اور انگور، اور پھر کیا ہے، پھر وہ اس کے اندر سے جو پھل پیدا ہوتا ہے، یہ درخت کے اندر سے جو پھل پیدا ہوتا ہے، کس قدر اس میں نیوٹریشنس اور غذائیت اور طاقت اور قوت اور مٹھاس اور جو ہے ذائقہ کہاں سے آتا ہے، کون لاتا ہے نا۔ تو یہ اللہ کی قدرت کی بہت بڑی نشانی ہے۔ زمین سے پھٹ کر صرف درخت ہی نہیں نکلتے ہیں، پھر بھی کیا نکلتا ہے، چشمے،
पीने का पानी भी अल्लाह सुबहान तआला ले आते हैं। निकलता कहाँ है? उसी ज़मीन से। तो चश्मों झरनों की शक्ल में अल्लाह सुबहान तआला ये पानी ले आते हैं ना। और वो पानी दरअसल कहाँ से इकट्ठा जमा होता है? बारिशें जब बरसती हैं और बारिशों से जो बरसने वाला पानी होता है वो ज़मीन के अंदर जाता है और वो इकट्ठा होता है, एक जगह जमा होता है, फिर वो चश्मे बन के जारी हो जाता है, ज़मीन से फट के बाहर आ जाता है। तो आप सोचें कि ज़मीन पे तीन हिस्सा पानी है, लेकिन क्या है? समंदर का पानी नहीं पी सकता इंसान, दरियाओं का पानी क्या है? पीने के लायक भी नहीं है। तो ये भी क्या है? अल्लाह सुबहान तआला की कुदरत की सबसे बड़ी निशानी है कि अल्लाह सुबहान तआला ने पीने का पानी भी दिया ना। तो जो चश्मे हैं, जो पानी के चश्मे हैं, वो क्या हैं? अल्लाह की सबसे बड़ी निशानी है। और ज़मीन भी अल्लाह की निशानी है। तो यहाँ पे मुसलसल यहाँ पे ज़िक्र किया अल्लाह की नियामतों का। तो चश्मों का ख़ास तौर पर यहाँ पे क्यों लिया गया है ज़िक्र? क्योंकि इंसान खाने के साथ साथ उसको पानी की भी ज़रूरत होती है। समुंदर का पानी तो खारा और दरियाओं का पानी में जो है गदला होता है, उसमें पी नहीं सकते हैं। दरियाओं का पानी गंदा भी और गदला भी होता है। तो चश्मों का पानी साफ़ सुथरा मीठा और ग़िज़ायत से भरपूर होता है। चश्मों का पानी बारिश के पानी से ही आता है। बारिश का पानी जब ज़मीन में जज्ब होता है और ज़खीरे मुख्तलिफ तरह के इकट्ठे होते हैं, फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से चश्मों की सूरत से बाहर फाड़ के ले आते हैं, जिसे चश्मा कहते हैं ना, चश्मे जारी हो जाते हैं। तो आयत देखें, आयत नंबर है 35। लिया कुलू मिन समरिही वमा अमिलतु अईदीहिम अफला यशकुरून, ताकि वो खाएं उसके फलों में से और नहीं बनाया उसको उनके हाथों ने, तो क्या नहीं वो शुक्र अदा करते हैं? तो वो शुक्र क्यों नहीं अदा करते हैं ना, कि बनाने वाला कौन है? अल्लाह सुबहान व तआला। और उन्होंने नहीं बनाया, उनके हाथों ने नहीं बनाया उसको, तो और नहीं बनाया उनके हाथों ने, तो इंसान के हाथों ने ये सारी ग़िज़ा, फल ज़मीन दरख्त अनाज चश्मा पानी वग़ैरह ये इंसान नहीं बनाते हैं। इंसान क्या करता है? ज़मीन में सिर्फ और सिर्फ हल चलाता है, बीज डालता है, लेकिन वो ना तो बारिश बरसा सकता है, ना ज़मीन से बाहर सारे जो ग़िज़ायत है, दरख्त है, पेड़ है, बूटे हैं, वो निकाल सकता है ना। बस उसने बीज डाल दिए ना, वो बीज डाल के क्या करता है? वेट करता है कि एक पौधा छोटा सा बाहर आए ज़मीन से, लेकिन उसके बाद का प्रोसेस कौन करता है? अल्लाह सुबहान व तआला। तो जो अल्लाह सुबहान व तआला है, ये सब कुछ करने वाला कौन है? अल्लाह सुबहान व तआला है। तो अल्लाह सुबहान व तआला ज़मीन से दरख्त उगाते हैं, चश्मे जारी करते हैं, सब कुछ अल्लाह ताला करने वाले हैं। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला फरमा रहे हैं, क्यों नहीं तुम शुक्र अदा करते ना? तो नाशुक्री करता है लेकिन इंसान है ना, तरह तरह से इंसान के पास ग़िज़ायत है, चीज़ें हैं, और जो है हर तरह की अल्लाह ताला ने नियामतें दी हैं, फिर भी और जो चीज़ नहीं है उसके पास जो है इंसान कहता है ना कि देखो तुम्हारे पास ये नहीं है, और जो अल्लाह ताला ने ढेरों नियामतें दी हैं उनकी तरफ उसका ध्यान नहीं जाता है ना। इसी तरह से अल्लाह सुबहान तआला फरमाते हैं सूरह इब्राहिम में आयत नंबर 34 में कि व इन तउद्दू ला तुहसूहा, कि अगर तुम शुमार करना चाहोगे अल्लाह की नियामत को तो तुम शुमार ही नहीं कर सकते, तुम गिन ही नहीं सकते उसको। एक जो शुमार कहते हैं, एक अंदाज़े से बताया जाता है कि इसमें जो देखने के बाद इसमें इतनी गिनती है, ये 100 है या 200 है या 400 है, तो एक अंदाज़ा वो शुमार तुम कर ही नहीं सकते। अल्लाह की नियामतें तो इस कदर हैं, इतनी अल्लाह ने नियामतें दी हैं, और जो अल्लाह ताला ने गिना दी हैं वो होने के बाद भी इंसान क्या है, तो फिर क्या करता है? बिल्कुल बेपरवाह, बेनियाज है इंसान, कहता है इससे क्या होता है, मेरे पास तो बस जो हमें चाहिए है, जो हमने दुआएं मांगी बस हमें वो तो नहीं मिल रहा है ना, वो तो है सबके लिए है और ये है और वो है ना, तमाम तरह से वो क़ील व क़ाल करता है। तो अल्लाह की निशानी आप देखिए सबसे बड़ी, तो इंसान की आँख है, कान है, आँखें हैं, दिल है, जिसके ज़रिए से वो अल्लाह ताला ने जो उसको हिदायत का रास्ता बताया है वो सुनता है, चलता है, उस पर गौर फिक्र करता है, जिसके ज़रिए से वो अच्छा और बुरे में फ़र्क जान सकता है ना। आप सोचिए कि अगर सामने छिपकली है और अगर आपके पास आँखें ना हो तो
क्या कोई बता सकता है कि आपके सामने क्या पड़ा है? और खाने ही में गिरा हो तो वो अगर आंखें नहीं है तो क्या फिर वो खाना खा नहीं लेगा? छिपकली वाला खाना भी खा लेगा, गलाजत पड़ी होगी तो वो भी खा लेगा, सामने पड़ा है तो उस पर बैठ भी जाएगा ना। कितनी बड़ी अल्लाह सुब्हान तआला ने नियामतें दी हैं इंसान की। तो अल्लाह तआला कहते हैं कि अगर तुम शुमार करना चाहो ना तो तुम शुमार नहीं कर सकते। आप खुद देखिए कि एक जानवर है वो क्या खाता है, सिर्फ घास, भूसा, ज़्यादा से ज़्यादा चना, कच्चा चना है ना। और आप देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान है कि सुबह से लेकर शाम तक अगर आप टोटल करें तो किस कदर गजाइत और किस कदर खाना एक मामूली इंसान खाता है ना। कभी काउंट करके देखिए कि आपने आज दिन भर में क्या क्या चीज़ें खाई हैं, क्या क्या खाया है। एक कॉपी लें और एक पेन लें, उस पर लिखें कि हमने आज सुबह से लेकर शाम तक क्या क्या खाया है। तो गिन नहीं सकता इंसान अपनी सारी लाइफ में उसने कितनी नियामतें खाई, क्या क्या चीज़ें खाई, और फिर खाना ही नहीं, पहनना भी और इस्तेमाल भी करना, और फिर क्या है एटमॉस्फेयर में जो चीज़ें हैं, आसमान, चांद, सितारे, सैारे, फिर उसका अगर अपने नफ्स में देखें कितनी बड़ी बड़ी नियामतें हैं ना, किस कदर नियामत है। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान है। सबसे बड़ी तो नियामत है इस दुनिया की कि जिसको हिदायत मिल जाए, जिसे कुरान की समझ मिल जाए, तो ये क्या है, सबसे बड़ी नियामत है। सबसे बड़ी नियामत है इंसान को जो है इस्लाम मिल जाए, इस्लाम के अंदर मुसलमान पैदा हुआ, और मुसलमान पैदा होना ही नहीं काफ़ी है, फिर उसको जो है नियामत हिदायत मिल जाए। कितने मुसलमान ऐसे हैं और जो है आए और चले गए जिन्होंने कुरान नहीं समझा, कुरान की तरफ नहीं आते, कुरान को समझते नहीं। अल्लाह ताला की एक किताब, वाहिद किताब, आसमानी किताब जिसे कहते हैं, सामने है, घरों में है, धूल खा रही है, उस पर जो है तमाम तरह की धूल बैठे हैं, मकड़ी बैठी है, लेकिन क्या है लोग उठाते नहीं है, पढ़ते नहीं, समझते नहीं है, हैं कितनी बड़ी जो है बेहिदायत की चीज़ है ना। तो हिदायत मिल जाना, और जिसको हिदायत मिल गई तो उसे क्या मिल गई, खैर कसीर मिल जाती है। तो सबसे बड़ी तो नियामत है जिसको हिदायत मिल जाए, जिसे कुरान को समझने का मौका मिल जाए, वो सबसे बड़ी क्या है नियामत है। जब इंसान कुरान पढ़ता है तो अपने रब को पा लेता है, उसको अपने रब को पहचानने लगता है, उसको पता चल जाता है कि मेरा रब मुझसे क्या चाहता है, ये ज़िंदगी मेरी क्या चाहती है, मेरी ज़िंदगी अल्लाह ताला ने हमें दी है तो किस मकसद के लिए दी है, और हम अभी तक यूँ ही इसको बेकार और बेफ़ायदा चीज़ों में गंवा रहे थे। एक मकसद, एक उसको टारगेट, इसको गोल, उसको एक जो है अपनी ज़िंदगी का जो है मिल जाता है कि हमें अपनी ज़िंदगी अब इस तरह से गुजारनी है, फिजूलियात में, गपशप में, फालतू चीज़ों में अपनी ज़िंदगी नहीं बर्बाद करनी है। तो सबसे बड़ी तो नियामत है क्या है कि हिदायत है। तो हिदायत वो जो बड़े बड़े अंबिया अपने रिश्तेदारों को नहीं दे सके, हिदायत किसके हाथ में है, अल्लाह ताला के हाथ में है। तो अल्लाह से मांगा करें अल्लाह ताला हिदायत दे दे। जिसको आप बहुत मोहब्बत करते हैं उसके लिए क्या करें, हिदायत मांगें। जिसको हिदायत मिल गई उसकी दुनिया और आखिरत क्या है, कामयाब हो गई। आयत देखते हैं, आयत नंबर 36। سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يأكلون ومما لا يعلمون। पाक है वो ज़ात जिसने पैदा किया जुड़े जुड़े हर चीज़ के, उसमें से जो उगाती है ज़मीन, और उनमें से जो वमीमा, और उसमें से जो वमीन अनफुसिम, और उनमें से भी जो वो नहीं जानते, लायलमून नहीं वो जानते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला पाक है, अल्लाह सुब्हान तआला पाक है, और अल्लाह सुब्हान तआला जो है हर चीज़ से पाक है। और अल्लाह सुब्हान तआला ने एक और चीज़ की तरफ यहाँ पे इंसान को याद दिलाया है कि अल्लाह सुब्हान तआला ने क्या चीज़ बनाई है, जोड़े जोड़े बनाए हैं इंसान को। अल्लाह ताला ने हर चीज़ के जोड़े बनाए हैं, खलकल अजवाज की पैदा किया है जोड़े जोड़े हर चीज़ के, कुल्लहा हर चीज़ के, उसमें से जो
तुम बेतुल अर्द उगाती है ज़मीन, और उसमें से भी जो ज़मीन उगाती है, यानी कि ज़मीन जो कुछ भी उगाती है, ज़मीन से पैदावार जो होता है, तो उसमें भी जोड़े जोड़े हैं, और वमीन अनफुसहिम, और उनकी नफ्सों में भी है, यानी इंसानों के भी जोड़े हैं। तो अल्लज़ी खलक़ल अज़्वाजा, तो यहाँ पे अज़्वाज जौज के माने हैं, तो जौज के मुख्तलिफ़ माने हैं और उसकी वसअत बहुत ज़्यादा है। तो अज़्वाज के कई माने हैं। पहला है मर्द और औरत एक दूसरे के जौज है ना, जोड़ा है, पेयर पेयर है। फिर इसी तरह दूसरा है जानवर और चरिंद परिंद और तैरने वाले हर एक जो है वहशी का जो है क्या है, जोड़ा है, हर जानदार और जो है जानवर का जोड़ा है। फिर इसी तरह से थर्ड कैटेगरी आती है दरख्त। दरख्त कुछ दरख्त तो ऐसे भी होते हैं जिनका इंसानों को भी इल्म होता है, जैसे दरख्त जो है मेल्स और फीमेल्स होते हैं, मसलन खजूर और अनार के दरख्त नर भी होते हैं और मादा भी, यानी मेल्स भी होते हैं और फीमेल्स भी। जब फल लगने का मौसम होता है तो हवाएं नर दरख्तों का बीज उठाकर मादा दरख्तों पर फेंक देती हैं, तो इस मज़ीद पैदाइश अमल इससे जो है मज़ीद पैदाइश अमल में आती है, और नबातात की हर किस्म में नर और मादा का सिलसिला मौजूद है। फिर जौज का जो लफ्ज़ है आपस में मुमासिलत रखने वाली चीज़ों के लिए भी आता है, जैसे हम मिसल होते हैं ना, जैसे तो मसलन एक जूता है तो एक जूते का दूसरा जोड़ा क्या है, दूसरा जो है जूता, तो हाथ पैर आँखें भी क्या हैं, ये सब हम मिसल हैं ना, हम मानंद हैं, तो ये सब जोड़े जोड़े हैं। और अज़्वाज का तीसरा माने एक दूसरे यानी कि अपोज़िट मुख्तलिफ अशिया, जैसे दिन और रात, धूप और छाँव, रोशनी और अंधेरा। जौज का सिलसिला इतना वसी है जो नबातात, हैवानात और उसके अलावा तमाम अशिया में पाया जाता है, ख्वा तुम्हें इसका इल्म हो या नहीं, लेकिन सुबहाना, सुबहाना पाक है वो, पाक यानी अल्लाह तबारक ताला ऐसी ज़ात है जो हर किस्म के जौज से पाक है, ना उसका कोई मुकाबिल है और ना उसका कोई हम मिसल है। लैसा कमिस्लिही, नहीं है उसकी मिसल जैसा, तो अल्लाह सुबहान ताला की मिसल के जैसा कोई नहीं है, अल्लाह ताला के जैसा कोई नहीं है, अल्लाह के बराबर कोई भी नहीं है। तो वमीमा लायालमून, और उन चीज़ों में जोड़े हैं जिनको वो जानते ही नहीं हैं, तो वैसे तो उन चीज़ों को जानते हैं कि उनका जोड़ा होना जानते भी हैं, मसलन पानी का जोड़ा है क्या है ना, तो पता ही नहीं है। तो वमी माला यलमुन, और उनका भी जोड़ा है जो तुम नहीं जानते हो, कि वो सब नहीं जानते हैं, सारे इंसानों को नहीं पता पानी का जो है पैर क्या है, पानी का जोड़ा क्या है, जैसे पहाड़ हैं तो पहाड़ का जोड़ा, पहाड़ों का जोड़ा क्या होगा नहीं पता है, फिर इसी तरह से सितारे सैारों का जो है जोड़ जोड़ क्या है तो नहीं पता इंसानों को, या हमारे दिलों के अंदर का जो जो हम सबके इंसानों के अंदर जो एक दिल है ना, वो तो एक वाहिद है, तो दिल का भी क्या है पता नहीं, कौन सा जोड़ा है ना, हो सकता है अल्लाह सुबहान तआला ने दिल के अंदर एक और दिल कहीं बना रखा हो तो उसका वो जोड़ जोड़ा हो सकता है। और फिर ऐसी ऐसी मखलूकात जो समंदर के तय में उन हैं जिनको हम जानते ही नहीं, और जो आसमानों में भी रहती हैं और हम कभी नहीं, और हमने कभी नहीं जानते कि मतलब हम ये जान ही नहीं सकते हैं कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें जिनके जोड़े नहीं हैं ना, जो बज़ाहिर जो चीज़ें हैं वो तो हमें पता है कि हाँ इनके जोड़े हैं, तो अल्लाह ताला ने अपनी सारी मखलूकात के जोड़े बनाए हैं। तो इस अज़्वाज और जोड़ से एक बैलेंस का एक एतदाल भी है, हर चीज़ एक को, हर एक चीज़ दूसरे को सपोर्ट देने वाली, यानी कि जिसका भी जोड़ा है तो उससे क्या होता, सपोर्टिंग होती है, हर चीज़ दूसरे के लिए मददगार है, वो एक उसको कंप्लीट करती है, जब जोड़ा बनता है तो क्या होता है, कंप्लीटनेस होती है, तो ये भी अल्लाह की कुदरत की बहुत बड़ी निशानी है। इसी तरह फिर दुनिया का जोड़ा क्या है, दुनिया का जोड़ा आखिरत है, आखिरत है, और इंसान को एक दिन वहीं जाना है, वहाँ की कितनी तैयारी की है ना, किसी ने तैयारी की है आखिरत की, सब के सब दुनिया की तैयारी करते हैं, दुनिया के लिए सारी कोशिश करते हैं,
आखिरत की किसने तैयारी की है, जबकि दुनिया का तो जोड़ा क्या होगा, आखिरत ही है। और वमिन कुल्ली शैइन खलकनल ज़ौजैनि लअल्लकुम तज़क्करून। अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं कि सूरह ज़ारियात आयत नंबर 49 में कि और हमने हर चीज़ के जोड़े जोड़े पैदा किए हैं ताकि तुम नसीहत पकड़ो, तुम नसीहत हासिल करो। इसमें हम देखते हैं कि एक डिराक एक साइंटिस्ट था जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, तो उसने उसकी जो थ्योरी है उसने पेश की 1934 में कि कायनात की हर चीज़ जोड़ों की शक्ल में है, हत्ता कि पार्टिकल का भी एक एंटी पार्टिकल है, यानी हर चीज़ का जोड़ा है। कहते हैं कि गैलेक्सी वगैरह है वहाँ भी ये जोड़े मौजूद हैं, और उसका नज़रिया ये है कि टाइम और स्पेस में हर जगह ये नज़रिया अप्लाई होता है, यानी हर जगह हर चीज़ का जोड़ा मौजूद है। तो यहाँ पे बुनियादी तौर पर समझने की ज़रूरत क्या है कि अल्लाह की तख्लीक बेमकसद बेमाना नहीं है। अल्लाह ताला ने जो भी चीज़ें पैदा की हैं हर चीज़ अल्लाह ताला ने एक मकसद के लिए पैदा की है। लोग कहते हैं कि सांप क्यों पैदा किए अल्लाह ताला ने, ना सांप तो इंसान को सिर्फ और सिर्फ नुकसान पहुंचाते हैं, तो कहते हैं ये सांप ये मच्छर ये जितने भी तकलीफ़ दे इंसान को चीज़ें होती हैं, तो अल्लाह ने एक मकसद के तहत इन सबको पैदा किया है। कहते हैं कि जब ये सांप हैं जो सांस छोड़ते हैं उसके ज़रिए से जो ख़तरनाक जो एक पॉल्यूशन होता है हवा में, तो वो उसके ज़रिए से ख़त्म हो जाता है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हर चीज़ जो है बामकसद बनाई है, बेमकसद कोई चीज़ नहीं बनाई, और हर चीज़ अपने जोड़े से मिलकर एक प्रोडक्टिव होती है, एक प्रोडक्टिव काम करती है। तो जानवरों में हो चाहे पौधों में हो चाहे नबातात में हो, हर जगह ये प्रोग्रेस होती है। और किससे होती है, कब होती है, जब वो जोड़ों की शक्ल से होते हैं, जोड़ों में बनते हैं। किसी भी चीज़ को प्रोडक्टिव होने के लिए उसको जोड़े की ज़रूरत है, पेयर की ज़रूरत है, पेयर बनना उसको ज़रूरी है, वरना अगर वो पेयर नहीं बनता है तो उसका वजूद बाकी नहीं रहता है। लेकिन अल्लाह सुबहाना ताला की ज़ात ऐसी है जो क्या है, लाजोड़ है, बेजोड़ है, जिसका कोई जोड़ नहीं है, और वो इतना ज़्यादा प्रोडक्टिव काम करते, इतना ज़्यादा अपने ख़जाने से खर्च करते हैं कि सारी दुनिया आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक भी खर्च करे तब भी अल्लाह के ख़जानों में मच्छर के पर के बराबर भी कमी नहीं आती है। अल्लाह सुब्हानहु ताला के ख़जाने बढ़ते चले जाते हैं, और वो वाहिद है, उसका कोई जोड़ नहीं है। पहले ही बता दिया सुबहाना, पाक है अल्लाह ताला, अल्लज़ी वो ज़ात है जिसने पैदा किया है सबको जोड़े जोड़े, लेकिन वो क्या है, वो तो एकदम पाक है, हर चीज़ हर जोड़े से हर तरह के जो है उसकी जैसी मिसाल से, यानी कि उसकी जैसा कोई मिसाल ही नहीं है, वो वाहिद है और वो लाजोड़ है। तो आयत देखते हैं, आयत नंबर 37। व आयतुल्लहुमुल्लैल नस्लखु मिन्हुन्नहार फ़इज़ाहुम मुज़लिमून। और एक निशानी उनके लिए रात है, हम खींच लेते हैं उससे दिन को, तो अचानक वो सब अंधेरे में रह जाने वाले हैं। तो यहाँ पे एक और निशानी अल्लाह ताला ने बता दी, यहाँ पे क्या निशानी है, रात है ना। हर अल्लाह सुब्हानहु ताला की एक चीज़ यहाँ पे देखें कि अल्लाह ताला जो भी निशानी ला रहे हैं वो हर कोई जानता है ना, हर कोई इससे वाकिफ़ है। ऐसा कुछ नहीं अल्लाह ताला ला रहे कुरान में निशानी के तौर पे जिसे कोई नहीं जानता हो ना, हर एक हर चीज़ ये सब चीज़ें जानता है, एक नॉर्मल चीज़ें हैं। तो उनके लिए रात भी क्या है, एक निशानी है। नस्लखु मिन्हु नहार, खींच लेते हैं उससे दिन को। नस्लखु सलखा, सीन लाम ख़्वा इसका रूट वर्ड है, सलखा कहते हैं, जैसे बकरे की खाल को खींचते हैं, बकरे की खाल को खींचने को भी सलखा कहते हैं। तो कभी आपने खाल उतरा हुआ बकरा या मुर्गी वगैरह देखा होगा, खाल के साथ जानवर की शक्ल कुछ और होती है, और खाल उतरने के बाद उसकी असल साइज़ और हुलिया
सामने कुछ और आ जाता है ना, इसी तरह ज़मीन पर जब रात होती है, जब सूरज निकलता है तो दिन का खिलाफ चढ़ा हुआ होता है, जब अल्लाह ताला उसे वो हटा देते हैं तो वो नीचे से फिर रात निकल आती है, या ये कि अंधेरे की चादर को खींच कर अल्लाह सुब्हान ताला क्या करते हैं, दिन निकाल आते हैं, दिन ले आते हैं। अगर आप 24 घंटे ये देखें, सबसे बड़े गौर करने की चीज़ है कि अगर क्या होता 24 घंटे दिन ही दिन रहता या 24 घंटे रात ही रात रहती तो ज़िंदगी कितनी मुश्किल हो जाती ना। तो 24 घंटे रहने की वजह से इंसान का आराम करना दुश्वार होता, आराम नहीं कर सकता, बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाता कि वो आराम करता ना। रात होती तभी तो लोग सोते हैं, तभी तो आराम करते हैं, रात नहीं होती तो 24 घंटे इंसान को काम ही काम करना है। फिर 24 घंटे अगर रात रहती तो फिर क्या होता, तो फिर अगर 24 घंटे रात है और रात ही रात है और दिन हो ही नहीं रहा है तो फिर क्या है, तो फिर इसका मतलब ये है कि सब्ज़ा वग़ैरह जो पेड़ हैं और जो फ्रूट्स हैं ये भी नहीं इंसान को मिलते, ये भी नहीं उगते। और जब से ये ज़मीन बनी है आप सोचें तब से ये सिलसिला कायम है, कि तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी निशानी है, यानी दिन और रात का होना। और आप देखें इस पूरी ज़मीन में ना, पूरी जो दुनिया है, इस दुनिया में बारी बारी जो है कहीं ना कहीं ये जो है काम होता ही रहता है, कहीं दिन होती है कहीं रात होती है, और पूरा वो सर्कल से एक जो हम लोग की दुनिया है ना वो नाच रही है, वो घूम रही है। और फिर क्या है, फिर इसी तरह से कहीं पे दिन होता है तो उसी तरह फिर कहीं दूसरी तरफ उसके अपोज़िट जो सिटी होती है या कंट्री होती है उसमें वहाँ रात होती है, और ये सिलसिला भी जो है कायम है, अभी तक कायम है अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर ये क्या है, सबसे बड़ी अल्लाह की निशानी है ना। तो इंसान क्या करे, अपने गौर फिकर की आँखों से अल्लाह को पहचाने, अल्लाह की वहदानियत को पहचाने कि अल्लाह ही है जो ये काम कर सकता है, किसी बहुत सारे बुतों की ना बस की तो ये बात ही नहीं है, सिर्फ अल्लाह की वहदानियत की, अल्लाह की तौहीद की एक निशानी ये है कि ये रात होना और ये दिन होना और अपने वक्त पे होना, कहीं भी एक सेकेंड एक मिनट और एक लम्हे कभी लेट ना होना, तो ये भी निशानी है। आयत देखें, आयत नंबर 38, वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम। और सूरज और चांद चल रहे हैं, और सूरज चल रहा है अपने ठिकाने की तरफ, ये है अंदाज़ा सब पर गालिब और सब कुछ जानने वाले की, सब कुछ जानने वाले का। तो जो ये सूरज है, जो ये सूरज चल रहा है, तो इसका भी अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहे हैं कि ये क्या है, दरअसल अपने ठिकाने की तरफ जाता है सूरज ना, सूरज अपने ठिकाने की तरफ जा रहा है। तो इन सितारों को एक दिन में कितना चलना होता है, कहाँ तक चलना होता है, किस रास्ते पर चलना है, हैरत की बात तो ये है कि इन सितारों की कोई आँखें नहीं है फिर भी रास्ता नहीं भूलते हैं, इतनी वसी कायनात है ना, एक घंटे में 7,00,000 मील तय करना, और फिर आसमान पर कोई ऐसे निशानात भी नहीं मौजूद हैं जहाँ पे उसको पता चले कि हमें यहाँ पे ठहरना है, यहाँ पे रुकना है और इतनी स्पीड में चलना है, यहाँ से गुजरना है, यहाँ से मुड़ना है, बिल्कुल सीधे नहीं जाना है, है ना, बिल्कुल वो। और जो ये सितारे सैयारे हैं एकदम सीधे में भी नहीं जा रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो मुड़ मुड़ के चल रहे हैं, वो मुड़ते हैं और वो जाते हैं, और फिर वो अपनी डायरेक्शन में अपने टाइम पे ही निकलते हैं और घूमते हैं। उनमें आप सोचें कि अल्लाह कैसे उनको चला रहा है ना, और हमारे गौर फिक्र की क्या इसमें है ज़रूरत कि हम सोचें कि कौन सा फ्यूल उसमें डाला हुआ है। आप देखें कि एक इंसान जो है एक मामूली सा जो रॉकेट है बस चंद मीलों की दूरी पर जा सकता है, उसका बनाया हुआ मंगल ग्रह तक तो जाना नामुमकिन ही था उसके लिए, एक मंगल ग्रह पर जाने के लिए भी कौन कौन सी टेक्निक लगाई इंसानों ने कि वहाँ पर एक यान पहुँच गया ना। अल्लाह के बनाए हुए सितारे सैयारे जो बने हुए हैं, जो घूम रहे हैं कायनात में, उनमें कैसा फ्यूल अल्लाह ने डाला है जो वो चल रहे हैं, कौन सा ऐसा फ्यूल है, और कौन इनको एनर्जी देता है, उनको ये सब कुछ कौन कर रहा है ना, ये तो अल्लाह सुब्हान ताला ही चला रहा है। तो क्या ये अल्लाह की निशानी नहीं है,
कि एक बॉल जो एक इंसान फेंकता है पूरी ताकत और पूरी एनर्जी से, तो वो बॉल बस क्या है, चंद दूरी पे बस जाती है। इतने बड़े बड़े सैारे बस चल रहे अपनी जगह से, अपनी जगह पर, और एक इंच भी ना आगे बढ़ते हैं और ना पीछे हटते हैं। ये अल्लाह की कुदरत की सबसे बड़ी निशानियाँ हैं ना। आप देखिए कि इंसान का दिमाग भी घूम जाएगा, बस छोटा सा एक अंदाज़ा, जो अंदाज़ा है वो यहाँ पे बता रहे हैं कि एक गैलेक्सी में 200 बिलियन स्टार्स होते हैं और 200 बिलियन गैलेक्सीज। ये तो सिर्फ़ एक इंसानी अंदाज़ा है। आप सोचें कि एक आगे भी ये भी कहा जा सकता है कि इसमें और भी हैं, और भी जो है बिलियन और मिलियन और जो है 200 या 2000 मिलियन बिलियन गैलेक्सीज हैं। तो ये क्या है, तो ये सब करने वाला कौन है ना, अल्लाह सुबहान तआला है। अल्लाह की ज़ात कुदरत कामिला ये सब चला रही है और कर रही है। इंसानों को तो बस क्या है, थोड़ा सा उधर उसका दिमाग ले जाया जा रहा है कि तुमने सूरज को नहीं देखा कि वो जो चलता है और वो चल रहा है और अपने ठिकाने की तरफ। और ये एक अंदाज़ा है अज़ीज़ ज़बरदस्त, यानी कि अज़ीज़ है बहुत ज़बरदस्त, जो सब पर गालिब है और वो सब कुछ जानने वाला है कि तुमने सूरज को नहीं देखा उसके किस तरह से वो बड़ा सा है और अपने वक्त पे निकलता है और रोज़ निकलता है, टाइम से निकलता है। और अगर एक या आधी इंच अगर वो ज़मीन के करीब आ जाए तो ज़मीन में क्या हो सकता है, ज़मीन में क्या हो जाता है, लोग गर्मी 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 ना, इंसान बिल्कुल दिमाग उसका वही हीट हो जाएगा। तो एक इंच भी कभी भी वो जो ज़मीन के करीब नहीं आता है, हल्की सी बस ज़रा सी उसकी गर्मी की शिद्दत थोड़ी सी बढ़ती है, जो इंसान कहता है कि हाँ भाई अंडे तले जा रहे हैं फ्राई पैन में ना। तो ये है अल्लाह की निशानियाँ, इस पर ज़रा गौर फिक्र की नज़रों से देखो इसको। तो उसी के साथ ही फिर अब जहाँ सूरज की बात आ रही है तो उसके साथ ही साथ चाँद की भी बात आ रही है। आयत नंबर 39 देखते हैं। वल क़मर क़द्दरनाहु मनाज़िला हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम। और चाँद हमने मुकरर कर दी है उसकी मंजिलें यहाँ तक कि वो लौट कर आता है खजूर की शाख की तरह। तो यानी कि अल्लाह सुबहान तआला यहाँ पे गौर फिक्र दिला रहे हैं कि एक चाँद की तरफ फिर तुम देख लो, एक जो चाँद है उसको तुमने गौर फिक्र देखा, गौर फिक्र से देखा तुमने। तो यहाँ अल्लाह ताला चाँद के लिए कल उर्जून का लफ्ज़ लाए हैं जिसके माने होते हैं खजूर की खुश्क टहनी। कभी खजूर की खुश्क टहनी आपका देखने का हो वक्त तो ज़रूर देखें कि एक जो खजूर की टहनी होती है जो खुश्क हो जाती है तो वो ऐसी पतली सी बारीक सी शक्ल में बन जाती है वो। तो यहाँ चाँद को खजूर की खुश्क टहनी से तशबीह दी गई है, इसे हिलाल भी कहते हैं। पहली तारीख का चाँद बारीक होता है, दूसरे दिन ज़रा मोटा, फिर तीसरे दिन थोड़ा सा और मोटा, फिर चौथे दिन थोड़ा सा और मोटा। इसी तरह हर रोज़ ये मोटा होता चला जाता है। फिर चौदहवीं का जब 14 तारीख होती है तो कम्प्लीट हो जाता है चाँद, और फिर 15 को भी कम्प्लीट रहता है। फिर हल्का हल्का क्या हो जाता है, घटना हो जाता है ना, घटते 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 क्या हो जाता है, जब 28 या 29 का चाँद होता है तो लाइक ऐसे ही हो जाता है जैसे बारीक से जैसे पहली ही चाँद को निकला था ना, पहली तारीख का चाँद था, तो वो ऐसे ही हो जाता है जैसे खजूर की सूखी शाख की मानंद। तो यहाँ पे अल्लाह सुबहान तआला ने बहुत खूबसूरत मिसाल लाए हैं। तो कुरान करीम की मुझे मिसालें बहुत अच्छी लगती हैं, तो अल्लाह सुबहान तआला ऐसी मिसाल भी लाते हैं जो हर इंसान जानता हो। ऐसी कोई मिसाल नहीं लाए जो इंसान सोचता रहे कि अच्छा ये कहाँ मिलेगा और हम इसको कहाँ से लाएँ और हम इसको कैसे प्रैक्टिकल लें। तो यहाँ पे हर चीज़ सामने वाज़े मौजूद है, हर कोई बच्चा खजूर और जो इसकी टहनी से जानता है और चाँद से और सूरज से भी वाकिफ़ है। आयत देखें, आयत नंबर 40 है। लश्शम्सु यंबगी लहा अन तुद्रिकल कमर वल्लैलु साबिकुन नहार वकुल्लुं फी फलकिन यस्बहून। ना ही सूरज के लायक है कि वो चाँद को पकड़ ले और चाँद को, और ना ही रात पहले ही, और ना ही सूरज को लायक ही वो चाँद को पकड़ ले, और ना ही रात दिन से पहले आने वाली है, और सब एक अंदाजे एक मदार में तैर रहे हैं।
तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला फरमा रहे हैं कि जो चांद है और जो सूरज है वो क्या है, अल्लाह के हुक्म से बस क्या है चल रहे हैं। सूरज के लिए ये बात जायज़ नहीं है कि मुमकिन नहीं है, इसके लिए इम्पॉसिबल है कि वो चांद को पकड़ ले, चांद को जाकर पकड़ ले। और सूरज चांद से कई गुना बड़ा है ना, कितना ज़्यादा बड़ा है, लेकिन उसके अंदर इतनी ताकत नहीं है, इतनी ताकत नहीं कि वो अल्लाह की जो है नाफरमानी करके चांद को ले ले अपने अंदर। तो अल्लाह ताला ने उसको ताकतवर तो बहुत बनाया है सूरज को, और उसको कई गुना ज़्यादा बड़ा भी बनाया है, उसके बावजूद उसके अंदर इतनी इतनी जो है वो ताकत नहीं है, जिसे कहें इतनी जुर्रत नहीं है कि वो जाके चांद को ले ले, चांद को ले ले, पकड़ लिया टकरा जाए, वो टकराते भी नहीं आपस में ना। तो ये जो सितारे सैारे आप देखिए, एक सितारे नहीं, आपने यह बताया हमने, एक कायनात में कई बिलियन 200 बिलियन गैलेक्सीज़ हैं, और इन गैलेक्सीज़ में भी कितने सितारे सैारे हैं ना, अरबों खरबों, और इतनी ज़्यादा तादाद होने के बाद भी आपस में टकराते नहीं हैं। तो इसके अंदर भी हम सब के लिए बहुत बड़ी सबक और इबरत है कि इंसानों का क्या रवैया है। ये तो अल्लाह सुब्हान तआला की कितनी इताअत गुज़ार हैं, अल्लाह की जो है मुसलसल इताअत में लगे हुए हैं, अल्लाह की फरमा बरदारी में लगे हुए हैं, अल्लाह के हुक्म बजाए ला रहे हैं, और आपस में टकराते नहीं हैं, एक बिल्कुल जो है जिसे कहते हैं बिल्कुल अल्लाह के हुक्म पे बिल्कुल बस चल रहे हैं, एक सीध में चल रहे हैं जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया। लेकिन एक इंसान अल्लाह की इताअत भी नहीं करता, अल्लाह की नाफरमानी करता, और आपस में ही टकराते चले जाते हैं ना, आपस में टकराते हैं, आपस में लड़ाई झगड़े फसाद, और अपने मकसद से पीछे हटें। और इनको ये इनको अपना अपना मकसद याद है, इन गैलेक्सी और सितारों सैारों को अपना मकसद याद है, अल्लाह ने जिस मकसद से उनको लगाया है उनको अपने मकसद से नहीं पीछे हटे हैं, अपने मकसद के लिए वो रात दिन अपना वक्त लगा रहे हैं। हम इंसान ने क्या किया, अपने वक्त मकसद से पीछे हट गए, मकसद को भुला बैठे, और सब कुछ भुला के क्या कर रहे हैं, बस और बस अपना ज़िंदगी ऐसे गुजार रहे हैं, अल्लाह को भुला के, आखरत को भुला के, बस और बस आपस में टकरा टकरा के, उनको टकराना, उनसे लड़ाई, उनसे झगड़ा, उनसे फसाद, बस और ज़िंदगी समझते हैं, इसमें खुश हैं हम, उनको पीछे करके और उनको नाकाम करके और उनको हटा के और उनको उनसे जो है कंपटीशन करके बस हम कामयाब हो गए। तो दरअसल ये कामयाबी नहीं है, कामयाबी तो ये है जिसने अल्लाह की रज़ा पाली, जिसने अल्लाह से जो है जन्नत, जिसके लिए आखिरत का जन्नत उसका ठिकाना हो गया, वो उसकी कामयाबी है। अल्लाह की रज़ा और जन्नत जिसको मिल जाए तो दरअसल क्या है, ये कामयाबी है। इसी कामयाबी के लिए सहाबा ने किस कदर कुर्बानियाँ दी, आपको पता है किस कदर उन्होंने कुर्बानियाँ दी, अपनी ज़िंदगियाँ लगा दी उन्होंने, अपना उलमा और जो है सहाबा के जो बच्चे हुए उनकी औलादें हुई और उनकी औलादें, उन्होंने भी अपनी ज़िंदगियाँ लगा दी। आज हमारे और आपके पास जो ये कुरान करीम मौजूद है इस शक्ल में जो मौजूद है, ये सब कुछ सहाबा की ही वजह से मौजूद है, अल्लाह के हुक्म था और सहाबा की मेहनत थी, जबी तो हम और आप इसको पढ़ पढ़ कर अल्लाह की जो है बरकतें और नेकियां हम लोग अपने लिए इकट्ठा करते आखिरत के लिए ना। तो उनकी कुर्बानियाँ थी, उन्होंने मेहनत की, वो अपने जो है आखिरत की जो है तैयारी, आखिरत की कामयाबी करके चले गए। हमने और आपने क्या किया, कुछ भी तो नहीं किया, कोई तैयारी नहीं है, इतना हम लोग सीरियसली सोचते भी नहीं हैं, बस चंद मिनट, एक मिनट या दो मिनट, हाँ हाँ हमें करनी चाहिए आखिर की तैयारी, फिर क्या होता है सब भूल जाते हैं, और सब भूल के कहाँ लग जाते हैं, दुनिया के कामों में। तो दुनिया भी ज़रूरी है, ठीक है, जब दुनिया सुकून में होगी तो आखिरत की तैयारी करेंगे, लेकिन दुनिया को मकसद ना बनाएं, दुनिया को मकसद और टारगेट ना बनाएं। असल मकसद, असल जो टारगेट है, असल गोल है हमारा, वो आखिरत है, आखिरत है, अल्लाह की रज़ा है। अल्लाह की रज़ा कैसे मिलेगी, अल्लाह की रज़ा तो तभी मिलेगी ना जब इस कुरान को आप समझ के पढ़ेंगे, इसमें लिखा क्या है अल्लाह ने, क्या चाहता है आपका रब, क्या तकाजा है आपकी ज़िंदगी का, ये ज़िंदगी जो आपको मिली है क्यों मिली है, बेवजह बेमकसद है, आपको आँखों की रोशनी दी, आपको सुनवाई दी अल्लाह ने, आपके हाथ पैर दुरुस्त बनाए, आपको लिखना पढ़ना सिखाया, आपको मुसलमान घराने में पैदा किया, आपको एक ऐसा
انسان بہترین انسان بہترین تخلیق میں پیدا کیا تو یہ بے مقصد ہے، اس کے پیچھے بھی اللہ کا ایک خاص مقصد ہے، سب ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیے گئے تھے۔ لیکن بس افسوس ہے کہ جس کو یاد آ گیا وہ ہدایت یافتہ، جو نہیں یاد آیا اس کو تو وہ کیا ہو گیا، وہ تو گمراہ ہو گیا نا۔ تو پھر جب گمراہ ہو گیا تو پھر ٹھکانہ کہاں ہوگا اس کا؟ تو گمراہوں کے لیے جنت ہے کیا؟ تو گمراہوں کے لیے تو پھر جگہ ہی دوسری ہے۔ آیت دیکھتے ہیں، آیت نمبر 41۔ وَآیَتُ لَّهُمْ أَنَّ حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، اور ان کے لیے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا۔ یعنی یہاں پہ مثال ہو رہی ہے، یہاں پہ بات ہو رہی ہے کس کی؟ نوح علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے۔ اور سوچے ذرا، نوح علیہ السلام کی جو کشتی بھی تھی کیا ایک نشانی تھی؟ ایک نشانی ہے جو کہتے ہیں آج بھی کہیں موجود ہے۔ اور قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ یہ جو ہے اس وقت جودھی ایک نام کا پہاڑ تھا، اس پہ جا کے ٹھہر گئی تھی، اور وہ کہتے ہیں آج بھی یہ موجود ہے، اور برف کے نیچے، یہ برف کی تہوں کے نیچے یہ دبی ہوئی ہے۔ بھری ہوئی کشتی سے مراد کیا ہے؟ تو بھری ہوئی کشتی سے مراد نوح علیہ السلام کی کشتی ہے، جسے نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر طوفان آنے سے پہلے بنائی تھی، جس میں نوح علیہ السلام کے علاوہ تمام ایمان والے، ان کا سامان، ہر قسم کے جانور کا جوڑا لدا ہوا تھا، سوار تھا اس پہ۔ اس میں اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے۔ آپ دیکھیں، سب طرف پانی پانی، پوری دنیا غرق ہو گئی، پہاڑ ایسے ڈوب گئے جیسے کہ چھوٹے چھوٹے پتھر ڈوب جاتے ہیں نا، ایک معمولی سے سیلاب میں، معمولی سے ایک باڑھ میں، پہاڑ ایسے، بڑے بڑے پہاڑ ایسے ڈوب گئے، پانی پورا پورا جو ہے غرق ہو گیا، پوری زمین پانی سے غرق ہو گئی، ڈوب گئی۔ صرف باقی کیا رہی؟ اس پہ نوح علیہ السلام کی کشتی، جسے نوح علیہ السلام نے اللہ کی اطاعت سے تیار کر لی تھی۔ کب؟ جب وہاں پہ بالکل ہریالی تھی، پانی کی ایک بوند نہیں تھا وہاں پہ۔ یہاں پہ یہ بارش کا مطلب سوال ہی نہیں، اور ایسی جگہ پہ تھے جہاں پہ بارشیں ہوتی بھی نہیں تھیں، اور اللہ نے حکم دیا اور وہ بنانے میں جٹ گئے۔ جب وہ بنا رہے تھے تو ان کی قوم جو تھی ان کا مذاق اڑاتی تھی، ہنستی تھی، کہتے تھے یہ نو تو بالکل کریک ہو گئے ہیں، ان کا دماغ نہیں کام کر رہا ہے، یہاں تو نہ سمندر ہے نہ دریا ہے، اور یہ بس کیا بنا رہے، ایک ناؤ، اتنی بڑی ناؤ۔ وہ مذاق اڑاتے تھے ان کا، اور نوح علیہ السلام نے بس اللہ نے کہا سمینا و اطعنا، کوئی بھی سوال نہیں کیا، کچھ بھی جو ہے کچھ بھی نہیں پوچھا انہوں نے، نوح علیہ السلام نے بس اللہ نے حکم دیا اور بس بنانے کھڑے ہو گئے۔ اور پھر نوح علیہ السلام نے جب کشتی بنا لی تو پھر کیا ہوا؟ پھر اللہ نے جو ہے غرق کر دی پوری دنیا کو، نافرمان جو تھے، جتنے بھی ایمان لے آئے وہ سب کے سب نوح علیہ السلام کی کشتی پہ سوار ہو گئے، اور جنہوں نے نوح علیہ السلام کی دعوت کو انکار کیا، نہ مانا، ان کو جو ہے کذاب کہا، ان کو جھوٹا کہا، ان کی نافرمانی کی۔ تو جب رسول کی نافرمانی ہوتی ہے تب اللہ کی بھی نافرمانی ہوتی ہے۔ تو پھر جتنے بھی لوگ تھے جنہوں نے نہیں مانا، انکار کیا رسول کی بات کا، رسول کی دعوت کا، اللہ نے سب کے سب کو غرق کر دیا، سب کے سب ختم کر دیے گئے، سب کے سب ڈبو دیے گئے، سب ہلاک ہو گئے۔ صرف اتنے ہی لوگ باقی رہے جو کہ نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار تھے۔ تو جتنے بھی اس میں سوار تھے وہ سارے کے سارے ایمان والے تھے۔ تو اسی لیے نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، کہ جتنے بھی اس میں سوار ہونے والے لوگ تھے اسی سے پھر نسل آگے بڑھی، اور اسی میں سے ہم اور آپ اور سارے آج جتنے بھی انسان ہیں سب انہی کی ہی، اسی کشتی میں سوار ہونے والے لوگوں میں سے ہی ہیں۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 42۔ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْقَبُونَ، اور ہم نے ان کے لیے اس جیسی چیزیں پیدا کی ہیں جن پر وہ سوار ہوتے ہیں۔
में मिसल ही से मुराद ये भी लिया जा सकता है कि नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती बनाना इंसान ने सीख लिया है ना, अल्लाह ताला ने उनसे बनवाया। और कहते हैं कि जो है सबसे पहले कश्ती का, जहाज़ का जो इन्वेंशन किया था वो नूह अलैहिस्सलाम ने ही किया था, उससे पहले कोई भी कश्ती वगैरह नहीं जानता था, तो जिसे अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को तालीम दी बनाने की, तो अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम के ज़रिए से जो है कश्ती बनवाई, और अल्लाह ताला सिखाने वाले थे, अल्लाह ताला ने तालीम दी कि इस तरह से आप कश्ती बनाइए ऐ नूह। तो सबसे पहले कश्ती नूह अलैहिस्सलाम ने बनाई थी। फिर यहाँ या ये भी उससे मुराद दिया जा सकता है कि कश्ती जैसी और भी चीज़ें या चीज़ें वो चीज़ें पैदा की, इससे मुराद वो तमाम सवारियाँ भी हैं। मिसल ही से मुराद वो तमाम सवारियाँ लिया जा सकता है, जैसे समंदर में जितनी भी चीज़ें चलती हैं ना, जैसे शिप हैं, नाव हैं और बड़ी बड़ी कश्तियाँ वगैरह, या खुश्की पे चलने वाली तमाम सवारियाँ, या फिज़ा में यानी हवाओं में चलने वाली तमाम सवारियाँ। तो फिज़ा में चलने वाले जैसे हेलीकॉप्टर हैं, प्लेन्स हैं, रॉकेट्स हैं ना, और न जाने आने वाले फ्यूचर्स में क्या क्या ईजाद होने वाला है तो हमें नहीं पता, शायद उड़ने वाली कारें हैं, उड़ने वाले जहाज़ भी, जो ऐसे मतलब उड़ने वाली जो जीप्स वगैरह, बाइक्स वगैरह भी, कुछ भी आ सकता है फ्यूचर में। तो ये तमाम चीज़ें इसमें हैं मिसल ही में, और उस पर इंसान सवार होते हैं, मा यरकबून, जिन पर वो सवार होते हैं। आयत 43, وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں پھر نہ ہی ان کا کوئی فریاد رس ہوگا اور نہ ہی وہ بچائے جائیں گے۔ تو یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے اگر ان کو غرق کر دیں، ان کو ڈبو دیں، یا سمندر میں ہی ان کو غرق کر دیں، डुबो दे, तो कोई है बचाने वाला? कहते हैं कि टाइटैनिक नाम का एक जहाज़ बनाया गया था, और उस जहाज़ के मालिक ने कहा था कि ये जहाज़ कभी नहीं डूबेगा। तो उसमें एक जो सेफ वाला एक उसमें लाइफ जैकेट्स वगैरह जो होती हैं जिसको पहन के इंसान सेफ हो जाता है, उसने वो तलब भी नहीं रखी कि वो उसमें रख लेता उस शिप में। उसने कहा ये डूब ही नहीं सकता है, इम्पॉसिबल है, उसको इतना ज़बरदस्त दावा था। और कहते हैं जैसे ही वो समंदर में लाया गया वो टाइटैनिक, वैसे ही डूब के ख़त्म हो गया, और जितने भी लोग उस पर सवार थे सारे के सारे मौत के घाट उतर गए, है ना। घमंड और तकब्बुर इंसान को ले डूबता है। तो समंदर में अगर जहाज़ जा रहा है और वापस वो खुश्की पे ले आया इंसान को जहाज़, तो ये किसके इज़्ज़त से हुआ? अल्लाह की इज़्ज़त से हुआ। अगर अल्लाह ताला चाहे तो वो जहाज़ समंदर में, समंदर के तहों में डुबो दे। फिर इसी तरह से ज़मीन पर चलने वाले जितने भी सवारियां हैं, जितनी भी गाड़ियां हैं, हर एक के पुर्जे हर एक की बिल्कुल जो रेज़ा है अल्लाह की कुदरत कामला में है। अगर अल्लाह ताला चाहे हर एक को गिरा के ख़त्म कर दे, काफिर ख़त्म, कुफ्र ख़त्म, शिर्क ख़त्म, पीर मुरीदगी जितने भी करने वाले हैं, मज़ार पे जाने वाले, सब अल्लाह ताला एक बार में सबको ख़त्म कर दे, सबकी गाड़ियाँ ख़त्म कर दे, सबकी गाड़ियों को, सबको एक्सीडेंट कर दे, सब ख़त्म। लेकिन अल्लाह ने सबको दिया है ना वक्त, तो ये क्या है? ये अल्लाह की रहमत है। फिर इसी तरह से जहाज़ जो हवाओं में, फ़िज़ाओं में चढ़ते हैं ना, चलते हैं, तैरते हैं ना, तो जो चलने वाले हैं, जो तैरने वाले हैं आसमान में, तो फिर क्या है? ये भी अल्लाह की जो है रहमत है बहुत बड़ी। अगर अल्लाह ताला चाहे तो उसको भी गर्क कर सकते हैं ना। तो आसमान में तैरना हो या ज़मीन में भी तैरना है, दोनों ही मानों में, तो अगर अल्लाह ताला चाहे तो उसको गर्क कर दे, ख़त्म कर दे, तो कोई है क्या उस वक्त बचाने वाला? आप सोचें कि अगर एक इंसान जहाज़ में बैठा हुआ है, सवार है, और जो है पायलट आगे की अनाउंस करते हैं कि अब ये है जो जहाज़ क्रैश होने वाला है, तो उस वक्त क्या करता है इंसान? चीखे, चिल्लाए, रोए? उसका सगा कोई बचाने वाले आने वाला है? किसी के भी बस की बात नहीं है। अरबों खरबों पति जो थे वैसे इसी तरह तमाम तरह से लोग ख़त्म हो गए प्लेन क्रैश में, किसी का कोई बचाने वाला आया? कोई नहीं आया। तो अगर अल्लाह ताला किसी को गर्क करना चाहे, ख़त्म कर दे, तो कोई है किसी को उस वक़्त जो फरियाद रसी करने वाले को, जो उसको बुला ले,
जिसको वो बुलाया करते थे दुनिया में, तो क्या उस वक्त वो बुला लेंगे, उसको बचा लेंगे? जिनके आगे वो अपने सजदे करते थे, जिनके आगे वो अपनी मन्नतें मानते थे, जिनको वो बुज़ुर्ग समझ के जिनके आगे वो अपनी सारी मन्नतें मुरादें पेश करते थे, जिनको अपना वली और अपना औलिया और अपना जो है मददगार बताते थे, उस वक़्त कौन बचाता है उनको? उस वक़्त तो सिर्फ अल्लाह ही बचा सकता है ना। किसी भी तरह की उस वक़्त कोई भी मददगार है ही नहीं जो बचा ले, कोई भी नहीं बचाने वाला होता, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला बचाने वाले हैं। इल्ला रहमतम मिन व मताअन इलाहीन, ये तो बस अल्लाह ही की रहमत का नतीजा होता है कि वो समंदर और हवाओं की सरकश को, बेपनाह क़ुव्वतों को कंट्रोल में रखता है, जिससे मुसाफिर और एक इंसान एक किनारे से दूसरे किनारे तक सही सलामत पहुंच जाते हैं ना। तो ये अल्लाह की रहमत है ना, ये अल्लाह की रहमत है। अल्लाह की रहमत 99 दर्जे हैं, 100 दर्जे हैं अल्लाह ताला ने, और 99 दर्जे अल्लाह ने अपने पास रखी हैं क़यामत के लिए, जिस दिन आखिरत कायम होगी ना। एक दर्जा अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा है, और अल्लाह की रहमत अल्लाह के ग़ज़ब पर छाई हुई है। तो ये अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह ताला कितने गुनाह करता है इंसान, कितनी नाफरमानी करता है ना। एक सामने वाला इंसान जब इतना एहसान करता है, फिर सामने जो जिस पर एहसान किया है वो उसकी बेहसानी बना करता है, तो जिसने एहसान किया है तो वो किस कदर जो है अपसेट होता है, गमज़दा होता है, कितना परेशान होता है ना कि देखो हमने तो इस पर सारी ज़िंदगी एहसान किया, इसने क्या किया, बेएहसानापना किया, मेरे काम का, मेरे एहसान का, मेरी नेकियों का, मेरी करनी का कोई भी सिला नहीं है, कोई भी बदला नहीं है, बिल्कुल बेएहसान है ना। आप सोचें अल्लाह सुबहान व तआला क्या उनको नहीं तकलीफ़ होती होगी। अल्लाह ताला ने इतनी नियामतें दी, इतना दिया, और इंसान एक दो लफ्ज़ भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता, कभी भी दिल से नहीं कहता अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह आपकी दी हुई नियामतों पर शुक्र गुज़ार हूँ मैं, बहुत शुक्र है अल्लाह आपका। सिर्फ़ और सिर्फ सुबह से शाम तक एक इंसान, एक बंदा और एक बंदी अल्लाह की क्या करती हैं, ना शुक्री, मेरे पास ना ये नहीं है, मेरे पास ना वो नहीं है, अच्छा देखो ये ख़राब हो गया, अरे ये तो कमबख्त ऐसा है, ये तो चल ही नहीं रहा है, बच्चे देखो ना फरमाने सुनते ही नहीं हैं, शौहर तो सबसे ज़्यादा ख़राब हैं, अरे मेरा ससुराल ऐसा है, मेरे माँ बाप में तो सारी कमियाँ ख़राबियाँ हैं, उनके सामने वाले मेरे फ्रेंड्स हैं ना उनके देखो माँ बाप कितने अच्छे हैं, पेरेंट्स कितने अच्छे हैं, मेरे पेरेंट्स में तो बहुत बुराई है, बहुत बेकार है ना। तो ये सब क्या है, ना शुक्री है, अल्लाह की ना शुक्री। अल्लाह ने आपको दी नियामतें, आपने उनकी नियामतों की क्या की, ना शुक्री की। तो ये सब क्या है, अल्लाह की जो है, फिर भी अल्लाह सुब्हान व तआला इतनी ना फरमानी और ना शुक्री के बाद भी अल्लाह ताला दे रहे हैं, मोहलत दे रहे हैं ना, शायद मेरे बंदे सुधर जाएं, शायद मेरे बंदे तौबा कर लें, शायद मेरा बंदा अब जो है रुक जाए गुनाहों से, शायद इसको अब स्टॉप लगा ले, फुल स्टॉप लगा ले, शायद अब मेरा बंदा अल्लाह की किताब को पढ़ने के लिए आगे बढ़ाए, है ना, अपनी ज़िंदगी का मकसद जान ले। तो ये अल्लाह की रहमत है, एक ख़ास वक्त तक है, एक ख़ास वक्त कब तक है, जब तक इंसान की जो है ज़िंदगी है, ज़िंदगी की सांस टूटी सब ख़त्म, कब्र में चाहे जितने भी अल्हम्दुलिल्लाह कह लें कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, कब्र में जाके जितने भी अल्लाह के आगे तौबा कर लें कोई फ़ायदा होने वाला है क्या, नहीं, बिल्कुल फ़ायदा नहीं होने वाला। तो जो करना है यही करना है, हर सांस एक मोहलत है, हर सांस एक लम्हा फ़िक्रियात है, गौर कीजिए, गौर, और अपनी ज़िंदगियों को अल्लाह की राह में लगाइए, अल्लाह के दीन में लगाइए, कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता, अपने लेवल पे काम कीजिए। आपने जो यहाँ पे सूरह यासीन अब तक 44 आए थे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सीख गए होंगे, इसको लीजिए, बनाइए अपने छोटे छोटे नोट्स, पॉइंट लिखिए और अपने घर में बैठ जाइए लोगों को पढ़ाने, पढ़ाइए लोगों को, बताइए लोगों को, आप लोग यहाँ पे आए हैं कोई ख़ास मकसद के लिए आए हैं, ख़ास मकसद है आपका, ऐसे ही नहीं अल्लाह ताला यहाँ पे ले आता हर एक को, ये अल्लाह की मजलिस है। तो अल्लाह की मजलिस के बारे में बताए थे आप लोगों को ना कि अल्लाह की जब मजलिस होती है तो पढ़ने पढ़ाने वाले तो फरिश्ते अपने परों से उनको घेर लेते हैं,
दुआए मगफरत उतनी देर करते रहते जितनी देर वो पढ़ते पढ़ाते हैं। फिर अल्लाह ताला अपनी मजलिस में उन पढ़ने पढ़ाने वालों का ज़िक्र करते हैं। तो अल्लाह के लिए अल्लाह की किताब को पढ़िए, समझिए और गौर फिक्र करिए, नसीहतें लिए, इबरत लीजिए। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد।